हेलो दोस्तों, आज मैं आलू बैंगन की सब्जी बनाऊंगी जिसमें बारीक काट लिया है आलू बैंगन को। आप अपन अनुसार काटिए इसको। देखिए, गैस को ऑन कर लेंगे, इसमें कढ़ाई ठो बैठा देंगे। कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें मैं तेल डालूंगी। तेल गर्म हो जाएगा, उसके बाद मैं आलू को फ्राई कर लूंगी। इसको आलू डालने के बाद इसको 2-3 बार अच्छे से हम इसको चला लेंगे। इसको अच्छे से 2-3 बार चलाने के बाद ज़्यादा मुझे नहीं भूनना है, अपने अनुसार इसको भूनना है। मैं थोड़ा सा ही भूनी हूँ इसको। मेरा भुनना हो गया है, मैं इसको एक ठो बाटी में निकाल लूँगी, अच्छे से पूरा से निकाल लेंगे। फिर मैं बैंगन को भी मैं तल लूँगी अच्छे से। बैंगन को ज़्यादा नहीं तलना है क्योंकि बैंगन गल जाएगा ज़्यादा तलने से। यहाँ पे 2-3 बार अच्छे से चला लेंगे इसको। देखिए, मेरा बैंगन भुना हुआ हो गया है, अभी हम इसको निकाल लेंगे। एक ठो मिक्सी जार में हम इसको प्याज़, लहसुन, टमाटर, मिर्चा ये सबको पेस्ट कर लेंगे। अदरक ये सबको पूरा अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। इसमें प्याज़, टमाटर, मिर्चा, अदरक ये सब ग्राइंड कर रहे हैं। देख रहे हैं आप, मैं मिक्सी मेरा ग्राइंड हो चुका है। यहाँ पे एक ठो बाटी में इसको निकाल लेंगे पूरा। इसमें थोड़ा पानी डाल के भी पूरा अच्छे से मसाला को निकाल लेंगे हम। उसके बाद पानी यहाँ पे निकाल लिए, उसके बाद इसको जितना गूढ़ा मसाला डालना है उसमें डालेंगे, जैसे जीरा, धनिया, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर। ये सबको हम अपने माने जितना मैं खाना बना रही हूँ उसके अनुसार मैं ये डाल रही हूँ। आप अपने अनुसार इस मसाला को सब डालें। यहाँ पे देखिए, जैसे सब थोड़ा-थोड़ा गूढ़ा मसाला मैं डाल रही हूँ। जैसे मैं 7 आदमी का खाना बना रही हूँ उसके हिसाब से डाल रही हूँ। यहाँ पे फिर से मैं दालचीनी डाल रही हूँ, उसके बाद से मैं इलायच, देखिए मेरे हाथों में है, मैं डाल दी हूँ। अभी तेल गरम अच्छे से हो चुका है, इसमें जीरा डाल दिया है यहाँ पे। अभी पूरा अच्छे से इसको थोड़ा चला लेंगे। चलाने के बाद यहाँ पे देखिए सूखा मिर्चा डालेंगे। सूखा मिर्चा डालने से तो टेस्ट अच्छा हो जाएगा और फ्राई भी हो जाता है। उसके बाद से इसको फिर से हम अच्छे से जितना मसाला हम ग्राइंड किए थे वो मसाला सब डाल देंगे। पूरा अच्छे से इसको डाल देंगे। उसके बाद हम इसको अब फिर से चलाएँगे। इसको तब तक चलाएँगे जब तक ये पूरा तेल ना छोड़ दे और पूरा अच्छे से मतलब मसाला भुना ना जाए। देखिए, यहाँ पे कलर थोड़ा मेरा चेंज हो चुका है थोड़ा-सा। अभी हम इसमें नमक डाल देंगे, अपने स्वाद अनुसार नमक डालें। हम जितना बना रहे हैं उसके स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं। नमक डालना हो चुका है मेरा। अभी इसको हम आधा घंटा के लिए ढक देंगे। ये तब तक ढकेंगे जब तक मतलब पूरा अच्छे से भुना ना जाए। देखिए, यहाँ पे मेरा पूरा अच्छे से भुना गया है, सब्जी को सब भुना गया है। अभी यहाँ पे बैंगन, आलू जितना सब मैं फ्राई की थी सब्जी सब डाल दूँगी इसमें। इसको डालने के बाद अच्छे से पूरा मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम पूरा अच्छे से चला लेंगे। अच्छे से चलाने के बाद इसमें हम थोड़ा फिर से 5 मिनट के लिए इसको ढक देंगे। इसको पूरा अच्छे से मिक्स हो चुका है देखिए, फिर हम इसको 5 मिनट के लिए अभी ढक देंगे। फिर 5 मिनट के बाद मैं खोल के देखूँगी। देखिए, पूरा अच्छे से मेरा सब्ज़ी भुना गया है। अब इसमें आप अपने स्वाद अनुसार इसमें पानी डालेंगे। आप जितना झोल खाएँगे उसके अनुसार आप पानी डाल सकते हैं। देखिए, हम लोग थोड़ा ज़्यादा झोल खाते हैं इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा झोल माने पानी डाली हूँ इसमें। फिर इसको 5 मिनट के लिए मैं ढक दूँगी। 5 मिनट हो चुका है, इसको मैं खोल के देखा, देखिए कितना अच्छा कलर आ गया, मुँह में तो पानी आ गया मेरा। उसके बाद से मैं इसमें अच्छे से पूरा धनिया पत्ता डाल दूँगी। मेरे घर में धनिया पत्ता सब लोग बहुत खाता है इसलिए मैं ज़्यादा करके धनिया पत्ता डाली हूँ। आपको जितना माने अच्छा लगे उसके अनुसार आप डालें। यहाँ पे पूरा सब्ज़ी अच्छे से हो चुका है, इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद एक तो बाटी में सब्ज़ी को ढाल लेंगे। ढालने के बाद सबको सर्व करेंगे। यहाँ पे देखिए, मैं बाटी में पूरा अच्छे से सब्ज़ी को ढाल ली हूँ। डालने के बाद सब कुछ अच्छे से हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक, कमेंट्स, शेयर ज़रूर करें।